पेंसिल के बारे में एक बात जो लोग नहीं जानते वो क्या है, वो जादुई हो सकती है। एक समय की बात है, चिंकी नाम की एक छोटी बच्ची थी। उसे ड्राइंग करना बहुत पसंद था, लेकिन उसके पास बस एक पुरानी पेंसिल थी। एक दिन उसकी मुलाकात एक बूढ़े झानी से हुई, जिसने उसे एक जादुई पेंसिल दी। जो भी तुम बनाओगी वो असली हो जाएगा, उसने कहा। चिंकी को यकीन नहीं हुआ जब तक उसने एक आइसक्रीम नहीं बनाई, और फूफ, वो सच में आइसक्रीम बन गई। उसने कार, गुड़िया, बर्फ, यहाँ तक कि एक हाथी भी बनाया। लेकिन एक दिन उसने गलती से एक डायनासोर बना दिया। शहर में हंगामा मच गया। चिंकी डर गई, पर फिर उसे याद आया वो एक रबर भी बना सकती है। उसने जल्दी से एक रबर बनाई और डायनासोर को मिटा दिया। तब से चिंकी ने सीखा, बड़ी शक्ति के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है।